गाइस अगारो का मैंने मंगा रखा है फ्रेंच प्रेस कॉफी मेकर। तो अनबॉक्सिंग करते हैं इसकी, कैसा आया है देखते हैं। पैकेजिंग तो काफी अच्छी करी है। यह है 600 ml, 4 लेवल फिल्ट्रेशन सिस्टम है इसका। और मेरे को ये काफी ज्यादा उससे मिल गया है, मतलब डिस्काउंट पे। और ये रवीना ने मुझे गिफ्ट करा है गाइस, थैंक यू रवीना, थैंक यू सो मच। तो वैसे तो बहुत बड़ा लग रहा था पर इतना छोटा है ये। हेलो, अनिल कॉफी